वैसे चेन V40 बैठो बैठो ये भैया बैठ बैठे बैठ के नीचे ये फिर बैठ ये वैसे वीडियो बनती ही साढ़े कोलों कि हां हुन वे गया ते पेपर नीचे ब्लेड दे निचली साइड हां तो फिर नीचे वाली साइड से सही जाएगा ना ब्लेड वीडियो में बन सकता कि वो एक वीडियो बनाने ने घोड़े ना फोन खोल के फिर मिल देने सारे दस देने तो कई ने कमेंटा जो वीडियो थोड़े ना पूछना भैया की ला रहे तुम बड़े लोग कमेंट कर रहे हैं हाँ डीसैम्बलिंग देख लाँगे असीं मेरी नहीं मैं कह रहा भी जेड़ा सेंसर सुनसर दा बड़ा चल रहा मैं जेड़ा फोन तुसीं नहीं ना सही कीता उस्ताद जी क्या ओ हमदा तेरे पिंड वाले दा फोन किहड़ा वा याद होना ने मना कर छड़िया ਸੀ कि नहीं करना ते वो बड़ा मुश्किल ही मैं ਉਹਦੀ ਡੀਸੈਂਬਲਿੰग ਵੇਖੀ ਵੇਖ के मैं सही मतलब पहले भी करा दी मैं पूरा ਉਹਨੂੰ ਡੀਸੈਂਬਲ करके मतलब बड़े अच्छे तरीके ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚ ਰੈਡੀ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤਾ मैं सारा खोल के साफ करके ਉਹਦਾ ਕੜਾ ਜੋੜਿਆ ਉਹ ਹਵਾ ਉਹਦਾ ਹੀ ਫੋਨ ਹਵਾਵੇ ਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਛ ਉਤਲੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗਦਾ ਪੈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਸੈਮਸੰਗ ਦੇ ਪੈਨਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ ਯਾਰ ਹੋ ਰਹਾ ਆ ਗਿਆ ਭਾਈ ਉਹ ਲਾਈ ਬਾਹਰ मौसम आते ही यार सिगरेट ना लाई ये गई दादी यार साडे भी अंदर टार बना दी है इन्होंने मेरे भी अंदर पी के ना टार बना दी है साडे अंदर वो क्या है जड़ा होंदा ना को सुनने वाला वो डायरेक्ट जांदा है और एक गल है जड़ा सिगरेट पीता ना बीमारी कोई नहीं लगदी बिल्कुल ओए अंदर नहीं वीडियो बनाएगा ये क्या हो रहा है भाई फ्लैश है और ये वाकई फ्लैश है रिप्लेसमेंट वाली वीडियो तो नहीं वॉइस ओवर सही लग रहा वो तो करंट वाला भी लांदे ने कुछ इथे हां वो क्यों लांदे ने पता नहीं की लांदे ने 12 वोल्ट अभी भी शुरू तो जिन्हों की कहते हैं सानू नहीं पता चलता रहा क्यों लांदे ने हुन सानू पता क्यों लांदे ने कुछ असीं देने मसले आने गए काम नहीं करते देखणगे कि असीं फोन खोलने के बाद फोन डेड हो जाता कुछ भी नहीं करते साढ़े जिस समय इलैक्ट्रॉन होंगे ने उधर चला ट्रांसफर हो जाते हैं और होंगे ना वो थले जियां ग्राउंड किया होंगे उन्होंने टेबल के नाल ओनली पहले लो टेबल दूसरा होना चाहिए लोहे देखो उन्होंने अक्सर पैर लोहे के होंगे ठीक है टेबल जो थले पैर होंगे उन्होंने लाया होंगे ग्राउंड करते हैं जो इलैक्ट्रॉन साढ़े होंगे मोबाइल ने ये चीज़ भाई अगे किसी के साथ किसी के ध्यान हो मैं तो दिखा ही नहीं मैं कल लाया ना मैं वाला उस्ताद जी आप महान है देखो चीला लगती है ना मैं भी नहीं आती साढ़ा पुराना टैलेंट नहीं जानते जेड़े मर्जी दुकानदार को दिखाया कि बैग लाओ मैं खुला है बैग लाओ खुला है पेज बड़े बड़े कौन कहता है सारा ने हमें सही कहने एक आया मेरे को बाद फिर मान गया मैं जी मर्जी तो लाया कैमरे तो पकड़ी देखा है सुन वादी कैमरा ले चले बोल बस पहले ही कर देने चेन वीडियो बात है उस्ताद के अच्छे दिन अस्टिक का पड़ता है है मुंजे मुंजे तो मुंजे वीडियो जो खाइए हां जी जी मतलब कर मां मेरे को सुनने लगा मैं तेरे बिल्डिंग को तकारी ताई होते पता नहीं वापस आ जाना फरहान आया किधर गया फरहान हां ताई करना ठीक है वो दिन ना पता नहीं कहीं नहीं बाप के पुरानी हो गए सादा को लाचे का से करेगा अल्लाह का ऐसे भी जाना भाई सादी में हो गया भैया जरा चलो कोई नहीं क्या वाले चलाओ वो भी पैक करना वापस एक ही जानवर करना तो नहीं करना दोनों जानवर ने एक नान पीटी एक पीटी है तीन ग्लास का ठीक है नान पीटी का ग्लास उठाया ना वो पीटी का ग्लास उठाया चलो शुक्र है कि नहीं पता नहीं तो देखो ए भी लग रहा है हूं असली असल असल चीज दसी तेन आए कितने आई ले लो अंदर अरे जी करना वीडियो ओ यार शामी जाएंगे स्कूल ना यार शादी करे पेट ना ये तेरा तेरा यार गमदा हां काम ना नहीं नहीं चैनवन बैग है बकर भाई क्या हो गया यार ये बैग फाड़ को ले सही है को वाह वो देखा तू सारे समझ रहा है समझने की
ਹਾਂਜੀ ਇਹਦਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਜੀ ਪੈਂਦਾ ਉਹ ਕੈਮਰਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਗਿਆ ਬੈਗ ਵੀ ਲਿਆਣੀ ਤੇ ਕੈਮਰਾ ਨਾਲ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਕੈਮਰਾ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਲ ਰਹਿਣਾ ਇੱਥੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਘਰ ਸਾਲ ਕੋਲ ਜਾਣੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਸਾਲ ਤੱਕ ਜਾ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਹੀ ਬੰਦ ਕਰ ਤੇਰਾ ਨੰਬਰ ਜਾਂਦੇ ਬਲਾ ਬਲਾ ਦੇਗਾ ਲਾ ਦੋ ਤੇ ਇਹ ਕੀ ਕੀ ਲਾਉਣਾ ਪਤਰੀ ਆਈ ਪਤਰੀ ਸਾਡੀ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਪੱਤਰੀ ਆਏਗੀ ਵੀ ਬਾਅਦ ਚ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕੋਲ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਮੈਨੇ ਸਾਰੇ ਸਾਰਾ ਫੋਨ ਜਾਣਾ ਪਤਰੀ ਕਿੱਥੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਰ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਰੋਦਾ ਦਾ ਫੋਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਖੁੱਲਾ ਐਸਐਮਸੀ ਬੁਲਾਵਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜਾਓ ਉਹਨੂੰ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਬੈਗ ਖੋਲੀ ਦੀ ਆ ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਬੋਰਡ ਓਪਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿੰਜ ਕਿਸਾ ਦਾ ਜੇ ਉਹ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਯਕੀਨ ਜਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੱਲਾ ਪਾ ਲਓ ਤੱਲਾ ਲਾਈ ਮੋਬਾਈਲ ਇੱਕ ਨਾ ਰਿਪੇਅਰ ਹੋਏ ਕੋਲ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤੱਲਾ ਚਲਾ ਪਾਇਆ ਵਿਕਾਸ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਰਾ ਬੋਰਡ ਦੇ ਦੋ ਨਾ ਤੇ ਐਂਜੀ ਬੋਰਡ ਦੇ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਮਰਾ